तो हेलो फ्रेंड्स गुड मॉर्निंग वेलकम करूँ आर गोटे नुआ ब्लग्स ने तो आज आम आम मैडम सियाड़े काम टी आरंभ करदेले न जेनटा कि कुकुड़ा ना जेन बुचा बुचा तो ऊपर थी से पुटा के इटा मुझे काली आने थे तो इटा रखी थी फ्रिज ने काटा कुटी कर भजा टे करमा पुटा पुटा अति नहीं खाली पुटा अच्छे देखे दे आम मन के और मैडम यार काटुचन पुटा अच्छे देखो देखी दियो केना पुटा ए दीटा इरा फपसा बडा फपसा फपसा कलजा फपसा ना फपसा ना अंतर रही सिंगे कार बस दी जागे इटा के क्वेश्चन तम बोलो फपसा बोलो कादी शिकार बोलछ ना कादी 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 हले का काना कहले जे अन्य लोग अलगाटा कहते इटा सिद्धा तो कहते जे काना तीरचा होले तीरचा नहीं से इटा कादी तीरचा तो एडकीटा देखे दो चामड़ मन के देखन आज भजाटे करमा बासी क्वालिटी खाइमा भल लागा मस्त लागबा कोटिंग फोटिंग सब सरी गलाटा देखो धुआ धुईटे करमा कादी से काटी देखे दियो कादी देखे दियो तो बेटी दियो गोटे पीस हाँ हटा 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 हला कादी मैडम का दादी दी चली छे भाजी मुई भाजी हे गला कुहला सुरक्षित चूल्हाटा तो गैस भी भाई सरी आसला न मोर लागुचे केते 1.5 मास पाखा पुखी आसला नहीं गबो 1.5 मास होला बोलो तो ना है एटा 1.5 मास पाखा पुखी जवान नहीं सरबा कांदे लागे दुई लोग रंधा पड़ा टिके कम कम होसे गेले आगो करे इटा भरि गलो कि बाबू हिसाब लग भरि बाबूर बेटा फिर गैस में सरवार गैस सरी गल टिके टेंशन लागी जेबा बे चलो माल मसला सब रेडी ओके मुटे भासी और मैडम तुम हाथटा बढ़िया लागसी बोलसन केन बेले बढ़िया लागसी जानछो जेतले से रंधा बड़ा करते मुझे टिके साहाय्य करे ना भल लागुचे बोलबे आ जेतले ताकसन 2-3 दिन मास का थोड़े छुट्टी आसी हेबेल रांधल ने केन ताका रांधलो भल लागा नून नहीं लागा मसला नहीं लागा केते प्रकार नाना भुरकुटी तांकर चालसी गोटे माई जीवन जेते साहाय्य करने के भल ताकर टाइम में बोलो तो आर जदि से मन टिके अलगा थी बोले से टाइम रांधले ने तोन भी भल लागे नहीं भात भी भल लागे नहीं भात आटके सिजबार कथा बोलबे सेना आम प्रोग्राम बाहरी जाए तो चलो फ्रेंड्स लास्ट स्टार्ट करूँ आम भजा भुजी भाजा भुजी करमा बासी पखाल देखाई देमा खुरे केनता बढ़िया ना बनैछन खावा लई मस्त छे तगड़ा छे बोल दियो मस्त तगड़ा छे तो तेल पड़ी गला न यार तेल पड़ी नहीं गला पकई दूसन किलो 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 तो चलो तेल खूब दे लगा तेल हैं सो फ्रेंड्स पिढ़ाना टिके बसमा तेल टिके अधिक भजा लागुचे तो देखा केनता तेल अधिक है से केनता मांस नहीं तो तेल बाहर कथा बॉयलर मांस बॉयलर तार पुटा कुकुड़ा जेन काटसन नहीं गसन काटी काटी रखी देसन अति भी धरी पलि आसे अति भजा बढ़िया लागसे अति पुटा भजा जोटा कदी शिकार देले मांस टिके भी देले कहीं कदे टी कम होते लगे नहीं मोर बरसला काटुली हो तो बरसला वीडियो देखुथि देखो केनता टेस्टी हिसाब बनु से आसवा का चागला खेई तो चलो स्टार्ट करमा तेल गरम हो गला मसला मसला पकामा तो फ्रेंड्स इटा प्याज अच्छे प्याज दे दमा सब दे प्याज छा करवा प्याज पड़ी गला कौन कुआड़े गलो भटवा पाखे ना अच्छे मुझे भुकुआ लोग लोपा बाटी कर देती हूँ सीजो प्याज टिके दुकान टिके नहीं आसा हाथ ले भजा टे बनासी फ्री अच्छे नहीं टिके जस्ट दिने दिन एंता कर देसन खुई पी नहीं दियन मा खाइला बेले भी डाकी आसन दिन के केन काम गोटे कले नहीं हरबर कर देवे
ଦେଇ ଆସ କେନ୍ ଛୁଆ ଗୋଟେ ଆସବା ସେ କାନ୍ଦି କାନ୍ଦି ସେ ଚକୋଲେଟ୍ ଦୁଇଟା ଖାଇବା କିଏ କୁରକୁରେ ଖାଇବାର ଲାଗି। चलो प्याज आसी हे आसला ना पानी दे देमी हबो मसला ना देखो फ्रेंड्स मसला बटा है सिलाना बटलाना हल्दी टी दिया है पकई दमा आवे सीझी गला प्याज जी घाटी घोटा दम देगी पानी दो मसला टी दाल फटाई जेसी मसला हैं तुम नहीं दिसला तुम दिखा भी आसना गले गिरड़ी को तवल करी घाटू से यार ए बदमिया तो टमाटो दे देमा फ्रेंड्स नाली टमाटो लाल टमाटो बोलता लाल पातल घंटा लोगन पातल कहसन पातल घंटा कहसन कि भेजरा कहसी भेजरा इंग्लिश सब ना हला टमाटो भेजरा बोलसन हलो हां पातल भेजरा पातल हैं तापर गुजराती में टमेटा बोलसन हाइट कर दे हले फोन देखो छ केना देखो छ एटा चलो देखूँ पूरी पूरा भी जीवा हे बेले निंदा पाए मैंने लागबे हमर मैडम ने लकी वाला मस्त लाहो जी गला टमाटर इधर रखी तुम नून टे दूँ आराम से सिझवा पानी बाहर कर दस तो लागसी जे अधिक लागले भल नहीं देखले भजा करना झुलझुला नहीं करना तो फ्रेंड्स टिके ढापी दमा आवे सिझवा टिके तो करी देखूँ टिके 2 मिनट पाहा पुई गला ना यार झोल भारी गल देखलो नून मिर्चा लागे झोल का सुखाई दमा पूरा भजा कर दमा में लागे अंता हला जी या हाय हाय एक नंबर पूरा लाल लाल है जे लगे दमा कलरफुल टिका टिकी मिर्चा उठी लगे दमा छना टिक्के खापी दो तो फ्रेंड्स हो गला यहाँ झोला नहीं सुखना तेल तेल खाली तेल बाहरी तब धनिया पतर टिके दमा जेन चटनी पतर यहाँ केन्ता है बुधवार दिन आनी सुखी जाइला न सुखी जाइला न देख पकई दूँ टे भी तो बासना हवा ना बस ओके सरीगला गैस बंद कर देना फ्रेंड्स फाइनाली सरीगला आम भजा भाजबारटा देख सियाड़े कढ़ई न बसी से तब बासी पकाल खाइमा आम मैडम सियाड़े बाबू के दर्शन डाकसी टिके शुला शुई दियो ताके क्या यार वीडियो छाड़वाटा टी मोर तकलीफ हो जाए कहीं लगे कि डेली डेली अपलोड करी दुकान छाड़ी कर जेन अपलोड कर जासी वीडियो तो हमारी पाखे नहीं हुआ कहीं लगे 4G नेट टी स्लो पाइसी तो आम से भूलिया बुरे के जाकर सीना अपलोड करसी वीडियो आउ से जल्दी ही जाए पूरा 10 मिनट 15 मिनट भितर ही जासी कहीं 5 मिनटिया वीडियो बोले छाड़ी देल नहीं 5 मिनट भितर कम्प्लीट हो जासी भाई जिते भी नेट आसते पूरा 6 MB 5 MB 4 MB 3 MB प्लस हेन्ता आसी तो सेनाके मुई ये वीडियो भी जेनटा चली शूटिंग तो यहाँ भी मुझे एडिट फेडिट करमी और सेनाके वीडियो अपलोड कर लगे फ्रेंड्स डेली डेली मोर वीडियो नहीं आसपार से लगे मुझे सॉरी मागुची आपन ठाने आउ चलो न वीडियो तो देखो ना वीडियो मोर लाइफ स्टाइल काଣା काଣା करूचे देखई दे टिके टिके जदि नहीं पारला शूटिंग शूटिंग नहीं कर पारुचे कहीं लगे केन दिन बेसी बिजी रही जाती
କାଲି ଗୋଟେ ଦଶା ଘର ଯାଇଥିଲି, ଦଶା ଘରର ଭିଡ଼ିଓ ବନେଇ ନେଇ ପାରିଲି। ପୁରା 11 ବଜେ ମୁଇଁ ଗଲାବେଳେ ସାଢ଼େ ଖାଇ ବସିଥିଲେ ନା ଦୋକାନ ବନ୍ଦ କରି ଯୋଉ ତ ଖैର ଛଡ଼, ଟିକେ ଟିକେ ଏନ୍ତା ଭିଡ଼ିଓ ଆସିଥିବ ଆପଡ଼େଟ୍ ଦଉଥିମି। ଆଉ ଆପଣମାନେ ଭଲ ପାଇବାର ଦିଅନ୍, ସପୋର୍ଟ କରବା ଦିଅନ୍। ତ ମୋତେ ବି ଖୁସି ଲାଗ୍ବା ଭିଡ଼ିଓ ବନାବାର୍ ଲାଗି। ଏବେ ତେଲ କେତେ ଥିଲା, ତେଲ ଦେଖ ଶୁଖିଗଲା ସବୁ, ମସ୍ତ ଭଜା ହେଇଛେ ନା। କେନ୍ ଡାଲିଆ ଉପରେ ଆରାମ ଟିକେ କରସି ବୋଲଥିଲି, ବେଆରାମ ହେଇଗଲି ମୁଇଁ। ନାଇଁ ପ୍ଲେନ୍ ଅଛେ ବୋଲଥିନି ନା। ଆମର ଘର ବି ଜାଗା ନାଇଁ ଅଛେ ୟାର, କାଁ କର୍ମା କହ। ଖାପି ହେଇଗଲି ସେ ଡବା ଭିତରେ। ଏବେ ଖୋପଲା ନା ତରାଳେ ଗୋଟେ। ତ ଚାଲୁନ୍, ଆମର କାଠ ସରିଗଲାନ ହୋ। କାଠ ବେଲେ ଆମର ସେ କାଣା ନିଆଁ ଲାଗିଛି, ସୁରେ ଖାଇ ଦଉଛି ଏଇଟା ପୁରା ଇଆଡ଼େ। ଡିଆଁ ଜନ୍ତା କରିବି ଲାଗେ ତ ସେ ଓଇ ନେଇ ବର୍ସନ୍, ଓଇ ଲାଗି ଯାଉଛି ପୁରା ମାଇଟ୍ କରି ଦଉଛେ କାଠକେ। କାଠ ଆନି ନେଇ ପାରେ ୟାର, କାଠ ଦୁଇଟା ଆଡ଼େ ଥିଲା ଆମର, ଆନି ଦେଇଥିଲେ ଗୋଟେ ଲୋକ ଲଗେଇଥିନି ତ ଆମର କ୍ଷେତର ବାରଟା କଟି କୁଟା କରି। ଭାତ ଦବ କି ନେବ? ବାଢ଼ି କରି ଖାଇମି ତ, ବାଢ଼ି କରି ଖାଇମା। ବାବୁ ଧରିଛନ୍ ମ୍ୟାଡ଼ାମ ଆଉ ଯେ ରାଣୀକେ ସେ ଘତା କରିକି ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍। ଏବେ ଆର୍ ଗୋଟେ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ହେଇଗଲା ମୋତେ। ଆମର ନନୀକେ ପାଠ ପଢ଼ାବାର୍ ଲାଗି ଫୋନ୍ କରିଥିଲେ ସ୍କୁଲ୍ର ଜଣେ ଆସିଥିଲେ ତ, କାଗଜପତ୍ର ଦେଇଥିଲେ ତାଙ୍କର ସ୍କୁଲ୍ର କମ୍ପ୍ଲିଟ୍। ଆଉ ଫୋନ୍ କର ବୋଲେ ଫୋନ୍ ନମ୍ବର ବି ନେଇଥିଲେ ଆମର ନନୀକେ ପାଠ ପଢ଼ାବାର୍ ଲାଗି। ଏବେ 4 ବର୍ଷ ରନିଂ ଚାଲିଛେ। ତ ପଇସା ବନ୍ଧା ପାଠ ଟିକେ ମୋତେ ଡାଉଟ୍ ଲାଗିଯାଉଛି, ଛୁଆକେ ପଢ଼େଇ ପାରବେ ନି ପାରବେ, ଟିକେ କାଁ କର୍ମା କହବେ ତ କହିଲେ ବି ଜନ୍ତା। ଶ୍ରୁତି ଇଣ୍ଟରନ୍ୟାସନାଲ୍ ସ୍କୁଲ୍ନୁ ଆସିଥିଲେ ବୋଲେ, ଛୋଟ୍ UKG KG କାଁ କାଣା ମାନେ ସେଟା ଆମେ ନାଇଁ ପଢ଼୍ବାର୍, ପ୍ରଥମରୁ ଏକା ପଢ଼ିଥିଲୁ ଆମେ। ଏନ୍ତା ଛୋଟ୍ କ୍ଲାସ୍ରୁ ସେଟା ପଢ଼ାସନ୍, ଅଙ୍ଗନବାଡ଼ି ଛୁଆମାନ୍କେ ଯେନ୍ତା ପଢ଼ାସନ୍ ନାଇଁ, 3 ବର୍ଷରୁ ନେଇ ଯାଉଛନ୍। ଆଉ ଆଜି ପଚ୍ରାଲି, ଫୋନ୍ କରିଥିଲି ଯେ ଏଡ଼ମିସନ୍ ଫିସ୍ କେତେ ନଉଛନ୍ ବୋଲେ 4,000 ଏନ୍ତା 4,500 କହିଲେ। ଆଉ ଯେନ୍ ଗାଡ଼ି ଆନି ଆସ୍ବା ବସ୍, ସେଟା 1,200 ମାସ୍କେ। ଆଉ ପଢ଼ାବାଟା 320 କହିଲେ। ଆଉ ଡ୍ରେସ୍ ପଟା କାଣା ଖାତା ପତର୍ ତାର ବି ଏକ୍ସଟ୍ରା ଚାର୍ଜ ବୋଲେ ମେଣ୍ଟେନ୍ କରିପାରିବି ନି ପାରବି, ଟିକେ ଅଲଗା ଲାଗୁଛେ। ଛୁଆ ତ ପଢ଼ିଯିମି କହୁଛେ, ଛୁଆକେ ପଢ଼ାବାର୍ ଲାଗି କେନ୍ତା କରି ମେଣ୍ଟେନ୍ କରିବା ଆଜି ଟିକେ ପଇସା ପତର କେନେ ଯୋଗାଡ଼ ପାତି କରିବାକୁ ପଡ଼୍ବ। ହେଲେ ଦୁକାନ୍ ଗୋଟେ ଛୋଟ୍ଟା ଅଛି, ଦୁକାନ୍ ଖାଲି ଘର ମେଣ୍ଟେନ୍ ହଉଛେ, ହେଲେ ଛୁଆ ପିଲା ପଢ଼ାବାର୍ ଲାଗି ପଇସା ଟିକେ ବଡ଼ ଲାଗିଯାଉଛେ ମୋତେ, କାଁ କର୍ମା। ଆଉ ଏନ ବି ଆମର୍ ପାଖେ କେନେ ସ୍କୁଲ୍ ନାଇଁନ ଯେନ୍ତା ପଢ଼ାସନ୍। ଗାଁ ଗହଲି ଏବେ ସ୍କୁଲ୍ ପାଠ ବି ଭଲ୍ କରି ପଢ଼ାପଢ଼ି ନାଇଁ ହେବା। ଫିର୍ ବି ଚେଷ୍ଟା କରିଦେମା ପଢ଼ାବାର୍ ଲାଗି। ହେଲେ ନାହେଲେ ମାସ୍କେ ଏନ୍ତା 2,000 ଲେଖା ବନ୍ଧବାକେ ପଡ଼୍ବା ମନ୍ଥଲି। ବୋଲେ 12 ମାସ୍କେ 12 ଚଉବଡ଼ 40,000। ସରି 12 ଦୁନେ 24,000 ବର୍ଷେକେ। ବର୍ଷେକେ 24,000 ତ ନେଇ ନିଅନ୍। 2 12 ଦୁନେ 24, 20 ଭିତରେ ପଡ଼୍ବା ନା। ନନି ବଢ଼େଇ ଆସ୍ଲାନ ଅଧିକା, ବେଶୀ ବଢ଼େଇଲେ ସେ ପଢ଼ିନି ଧରି ନି ପାରେ ନା। ଫାର୍ଷ୍ଟନୁ ସେ ପ୍ରଥମରୁ ପଢ଼୍ଲା ବେଲେ, ପ୍ରଥମ ତ ଏଇଟା UKG LKG ଷ୍ଟାଣ୍ଡାର୍ଡ଼, ଏଇଟା କାଣା ନର୍ସରୀ ଇଟା ମାନେ ପଢ଼ାବେ କି ନା, ହେଥିର୍ଲାଗି କହୁଥିଲେ, ଫୋନ୍ କରିଥିଲେ। ଆଉ ଭେଟି ଟିକେ ଆସ ବୋଲି କହୁଥିଲେ। ତ ଯିମା ଦେଖ୍ମା, ବୁଝି ବୁଝା ଦେଖ୍ମା ଟିକେ କେତେ କେତେ କାଣା କହୁସନ୍। କନ୍ସେସନ୍ ଲାଗ୍ବା କି 500 ଟଙ୍କା ବୋଲ୍ଥିଲେ। ବେଲେ ସମର୍ କୋର୍ସ ଚାଲିଛେ କି ନାଇଁ, ପଢ଼ାପଢ଼ି ଚାଲିଛେ ଆମର ମଦନପୁର୍ନେ ଏକା। ଏବେ ଟିକେ ହେଲେ ବି ଖର୍ଚ୍ଚା କମ୍ ଲାଗ୍ବା। ଏଡ଼ମିସନ୍ କର୍ବାର୍ ଲାଗି ଏକା 4,000 ଟଙ୍କା ନେଇଯାଉଛନ୍। 4,000 ବି ସାଙ୍ଗେ ଦେବାଟା ନେଇଯାନ୍, ତ ଇନଷ୍ଟଲମେଣ୍ଟ ହିସାବରେ ବି ସେଟା ବାନ୍ଧି ପାର୍ମା। ସପୋର୍ଟ କରୁନ୍ ଭାଇ ଆମ୍କେ ଟିକେ ଟିକେ, କେନ୍ତା କରି ଆଗ୍କେ ଯିମୁ, ଆମର୍ ଛୁଆ ପିଲା ଟିକେ ପଢ଼ି ପାର୍ବେ 2 ଅକ୍ଷର। ସେଥିଲାଗି ମୁଇଁ ଏନ୍ତା ଭିଡ଼ିଓ ବନାବାର୍ ମୋର୍ ମତଲବ ଇଟା ଏ, କେନ୍ତା କରି ଘର୍ ପରିବାର ଭଲ୍ ସୁଖ ଶାନ୍ତି ରହିପାର୍ବେ, ଛୁଆମାନ୍କେ 2ଟା ପାଠ୍ ପଢ଼େଇ ପାର୍ବେ। ଏବେ ସିନା ଆର୍ ଗୁଟେ ହେଇଗଲାନ, ଇଟାକେ ପଢ଼ାବେ ପ୍ଲସ୍ ଆର୍ ଗୁଟେ ସେ ଆସ୍ବା। ଆର୍ 2-3 ବର୍ଷ ଗଲେ ତାକେ ବି ଏଡ଼ମିସନ୍ କର୍ବାକେ ପଡ଼୍ବା। ଘର୍ ମେଣ୍ଟେନ୍ କର୍ବାଟା ବହୁତ୍ ଟିକେ ତକ୍ଲିଫ୍ ଅଛେ ଭାଇ। ଆମର୍ ଭିଡ଼ିଓ ଟିକେ ଦେଖୁନ୍, ହେଲେ ଟିକେ ଭଲ୍ କରି ପ୍ୟାର୍ ଦେଉନ୍, ସପୋର୍ଟ କରୁନ୍। ଚଲ ଏତେ କହିଥିସି, କଥା ହେମା, ଭାତ୍ ଟିକେ ଖାଏସିଁ, ଭୋକ୍ କଲାନ, ବାସି ପଖାଲ୍ ଖାଏମା। ଶୋଇଦିଅ ଶୋଇଦିଅ। ଲଟ୍କି ଗଲ କେଁ? ଲଟ୍କି ଗଲ ବାବୁର୍ ସଙ୍ଗେ।
करी चुप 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 बाबू सोचे पिन ड्रॉप साइलेंट नो इटा खामा दीदी संगे हैं खामा इटा है खामा मोटा दुईटा दे हां दुईटा जमा खामा दीदी टिकान नहीं भल महकुचे ताहा खाली महकुचे भल लागि पारे भले लागुछ म मसान टिक माग्नला मसान मागिनला चलो खाइ जमा ननि ह काला जोरी कना ला जोरी चाबी तो लगे इंता नहीं खराब केनते तो नली सेकंड एक खाऊं भल लागबा भल लागु छी पतान करने तो लोग इंता खाइबो नहीं मसला करी मेरा लगते भाव कत लाभ नहीं पारंतु नन्द बाटे आन पटिया ना इधर नहीं तो है जानो तो ला हां तो फ्रेंड्स बासी खाई सारली आमार मैडम खाई बसछन यार देखो मुर्गा जी खौचन कुटुचन ना ये खरा ही गला ऊपर के टी कमी दवा टिपावा टिके काय तुम खोज गो सिगार तुम डाल तुम खे केते मोटा हो चंद चो मोटा औसत खे देखो देखो अरे गालो मने पिचकी आज जे डना दे डना दे अरे बना मोटा आवन ने खेले जैसे यार बाबू यार सुईचे टी बससी हला फ्रेंड्स वीडियो देखले वीडियो जदि भल लागला लाइक करो शेयर करो कमेंट करो चैनल जदि ना करे असन बोले सब्सक्राइब करवा नहीं भूलबे तो फ्रेंड्स आज वीडियो एते थिला तो मिलमा आर गुटे नया वीडियो ना तब तक के लिए बाय बाय